हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग के लिए एक मैथ्स का सीरीज़ पार्ट 4 लेके आए हैं। उम्मीद है आप लोग को बहुत अच्छा लगेगा। और देखिए, समझिए, लाइक कीजिए, कमेंट, सब्सक्राइब तो ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों को। चलते हैं पहला क्वेश्चन की ओर। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, किसी संख्या को 136 से भाग देने पर शेष 36 आता है, तो उसी संख्या को 17 से भाग देने पर शेष क्या बचेगा। देखिए, ये क्वेश्चन को आप कोई भी प्रीवियस जो भी क्वेश्चन है उसमें आप देखिएगा तो ये आपको मिलेगा। यानी इस तरह से क्वेश्चन आपको एकदम मिलता ही है। किसी संख्या को मान लेते हैं कोई संख्या x, जब हम इसको भाग देते हैं 136 से, जब हम 136 से भाग देते हैं तो शेष जो बच जा रहा है, शेष बच रहा है, तो शेष तो यही बचा है, 36 बचता है। उसी संख्या को, मतलब अब इसको जो शेषफल बचा, इसी संख्या को जब हम 17 से भाग देंगे, देखिए जब 17 से भाग देंगे तो क्या बचेगा। देखिए 17 दूनी 34 हो गया, क्या बच गया 2। तो पता चला कि शेषफल आपका 2। ये हो गया आंसर। एकदम बहुत ही आसान, और ये जो है एकदम रहता ही एग्जाम में। चलिए हम देखते हैं आगे क्वेश्चन की ओर। दो संख्याओं का अनुपात 3:4 है तथा उनका लॉसो 180 है। और लॉसो मतलब एलसीएम 180 है, तो पहली संख्या निकालिए। मैंने पहले जो वीडियो बनाया उसमें से एक आप लोग को फॉर्मूला बताया था, एलसीएम गुना एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुना दूसरी संख्या। लेकिन देखते हैं यहाँ पर पहली संख्या, दूसरी संख्या और एलसीएम ऐसा कुछ तो दिख नहीं रहा है। तब हम क्वेश्चन में जब भी आपका अनुपात में रहेगा तो हम उसमें एक्स लगा देंगे। एक्स लगा दिए, और देखिए एलसीएम जो बना आखिर इसी से बना है ना, एलसीएम इसी से बना है, तो हम इसको इस तरह लिख देते हैं 3x + 4x बराबर 180। तो क्या हो गया आपका 7x बराबर 180। तो x बराबर 180/7। अभी इसको, ये तो कैंसिल नहीं हो रहा है, रहने देते इसको। फिर क्या बोलता है, यानी x तो ये निकल गया। अब जैसे बोला जा रहा है पहली संख्या, ये पहली संख्या, ये दूसरी संख्या माना कि पहली संख्या, इसलिए पहली संख्या बराबर आपका 3x है, तो हम इसको लिख सकते हैं 3 × 180/7। अब देखिए तो 18 × 54 मतलब 540/7। ये कैंसिल हो रहा है क्या। जब इसको हम लोग कैंसिल करेंगे तो आपको 7×5 = 35, 7×42 7×3 = 49, मतलब कि 77.1 इस तरह का कुछ वैल्यू आएगा। इसके आसपास भी रहेगा तो ये आंसर आ गया। ठीक है, आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अभी तक जो भी सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप लोग को मैथ्स के ये क्वेश्चन आपको मिलते रहे, मैथ्स एंड बायो की दुनिया में। ए, देखते हैं आगे क्वेश्चन। ए किसी कार्य के 3/4 कार्य को 12 दिन में करता है, तो वह उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा। देखिए, ए किसी कार्य के 3/4 कार्य को 12 दिन में करता है। एकदम बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे। ए किसी कार्य को कितना दिन में, 3/4 दिन में कर रहा है। 3/4 कार्य को ए कर रहा है, 12 दिन में कर रहा है, 12 दिन में। अब फिर यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं 3a/4 = 12। क्या कैंसिल हो रहा है देखते हैं, ये इधर हो गया तो इसको इधर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, a = 4 × 16। ये हो गया। जब बोला जाए ना किसी कार्य के इतने कार्य को, तो ये हम मल्टीप्लाई लेंगे और कितने दिन में कर रहा है उसको = में ले लेंगे, इससे बन जाएगा। चलते हैं आगे क्वेश्चन की ओर। 4 नंबर का क्वेश्चन। a का 2/3 b के 4/5 के बराबर है, तो a अनुपात b निकालिए। देखिए तो का मतलब होता है गुना, ये तो हम लोग जान ही रहे हैं बॉडमास के रूल से। तो का मतलब 2/3 और बताया कि ये इसके बराबर है, तो यही ना बराबर है b × 4/5। अब क्या देखते हैं, हमको निकालना है a और b का वैल्यू। तो ये इसके साथ गुना हो गया, मतलब पता चला 2a/3 = 4b/5। अब क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं। देखिए इधर से करते हैं, 5 दूनी 10a बराबर 4 × 12b। अब देखते हैं a और b, तो a तो यहाँ पर है ही, जब b को हम, ये दोनों जो आपस में रिलेशन होता है मल्टीप्लाई का, b इधर आ गया तो इसके साथ तो डिवाइड के रूप में। फिर जब ये इधर आ गया बचा यहाँ पर 12, और फिर ये दोनों का जो रिलेशन होता है वो मल्टीप्लाई का, तो 10 को हम इधर ले गए, तो ये आ गया आपका इस तरह के। अब इसको हम कैंसिल करते हैं। देखिए तो 2 से करते हैं, 6 दूनी 12 और 5 दूनी 10, तो इसलिए इसका हो गया a/b, इसका हो गया 6/5। एकदम बहुत ही आसान से, बस ये का मतलब जो होता है वो
गुना होता है। बस इतना सा याद रखिए, इससे बन जाएगा। आगे देखते हैं 4, 6 और 10 का चतुर्थानुपाती। अब देखिए, अब यहाँ पर बात आ गया चतुर्थानुपाती। पहले वीडियो में मैंने आप लोग को बता चुका है कुछ। जब बात करें, 3 तरह का हम लोग को बात मिलता है, एक मध्यानुपाती, तृतीयानुपाती और चतुर्थानुपाती। 3 तरह का। जब बोले मध्यानुपाती, जब 2 नंबर का मध्यानुपाती रूट अंडर a इंटू बी, ये हम लोग लगाते हैं मध्यानुपाती। और जब हम लोग करते हैं क्या, तृतीयानुपाती, तो करते हैं b² बाय a। ठीक, तो इसी तरह बोला गया चतुर्थानुपाती, तो इसके लिए क्या फॉर्मूला, तो इसके लिए फॉर्मूला आपका हो जाता है b इंटू सी बाय a। ये जो डब्बा में मैंने लिख दिया, इसको आप लोग जरूर नोट कीजिएगा। अब देखिए, इसमें से जैसे अब बी, सी और ए पता चला, इसको मान लेते हैं ए, बी, सी। 3 नंबर इसमें दिया ही रहता है। जब भी चतुर्थानुपाती बोला जाए तो 3 नंबर। तो देखिए कि बी का वैल्यू क्या है 6, और सी का 10 और ए का है 4। अब कौन कौन कैंसिल हो रहा है जरा देख लेते हैं। 2 से कर रेंज, तो आपको मिल रहा है 2 दूनी 4, 2 तिया 6, फिर 2 से करते 2 5 6 10, पता चला 5 तिया 15। तो ये हो गया इसका 15 आंसर। ये तीनों जो है ना, आप रिवाइज कर लीजिएगा बढ़िया से, मध्यानुपाती, तृतीयानुपाती और ये चतुर्थानुपाती। याद हो जाएगा आप लोग को। चलिए आगे देखते हैं। 200वीं विषम संख्या का मान क्या होगा। मतलब विषम संख्या, जैसे कि हम लोग जान रहे हैं सम संख्या, विषम संख्या। सम संख्या जो 2 से पूरा विभाजित, मतलब सिंपल सा देखा जाए तो जोड़ा वाला संख्या, और बेजोड़ा वाला संख्या जैसे कि 3, 5, 7, ये सब क्या है, विषम संख्या। तो बोल रहा कि जब हम लोग सीरियली वाइज में चलेंगे तो 200 नंबर का विषम संख्या क्या होगा। तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है 2n माइनस 1। 2n माइनस 1, ये जो डब्बा में मैंने लिखा है इसको आप जरूर लिखिए। n मतलब उसका नंबर, तो यहाँ बता रहे 200वीं, मतलब इसका नंबर बता रहा है। तो 2 गुना 200 माइनस 1, तो कितना हो जा रहा है 400 माइनस 1, 399। तो 399 इसका याद रखिएगा। जब भी ये बोला जाए कि इतना नंबर का आप विषम संख्या निकालो, तो 2n माइनस 1 ये हम लोग कर देंगे, इससे निकल जाएगा। चलिए देखते हैं आगे क्वेश्चन की ओर। किसी संख्या का 2/3 मूल संख्या से 10 कम है तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। आप संख्या बताइए क्या है। किसी संख्या का 2/3, माना कि, अब इसमें तो कुछ मानना पड़ेगा हम लोग को। चलिए लिखते हैं, माना कि संख्या बराबर x। मान लेते हैं कोई संख्या है x है, इसका क्या बोल रहा है 2/3। 2/3 मतलब 2/3, मतलब कोई संख्या है और इसका 2/3 मतलब 2/3। और फिर क्या बोला जा रहा है 2/3 मूल संख्या से, मूल संख्या तो मेरा ये है ना, x माने इसको मूल संख्या से कितना कम है 10 कम है। अब देखिए, मूल संख्या से 10 कम है, जब भी ये बोला जाए ना कम बेसी बोला जाता है, तो याद रखिए ये माइनस हो जाता है वो संख्या को लेकर। इसके नीचे कुछ नहीं तो 1 है। अब हम क्या कर सकते हैं, देखिए 2x/3 माइनस x, इसके नीचे कुछ नहीं तो 1 होता है। अब सिंपल सा हमको क्या करना है, भिन्न का घटा कर देना है। 3 यहाँ से मिला, यहाँ से मिल गया 2x माइनस 1 से फैक्टर किया, मिल गया यहाँ से 3x इक्वल टू 10। अब देखते हैं क्या, 2x में 3x, तो माइनस x/3 इक्वल टू 10, इसके नीचे कुछ नहीं 1 है। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किए तो माइनस x बराबर 3 10 30 हो गया। तो ये कभी होता है क्या, जब माइनस में देखिए, जब भी इसका वैल्यू अगर ऐसा रहे ना तो माइनस उधर चल जाता है, मतलब कि x बराबर क्या मिल गया आपको -30। ये हो गया आंसर। समझ में आ गया आप लोग को। चलिए देखते हैं अब आगे नंबर की ओर चलते हैं। अब 8 नंबर क्वेश्चन की ओर। एक बंटन का माध्य 24 है और मानक विचलन 6 है, तो विचरण गुणांक का मान ज्ञात कीजिए। देखिए, अब सिंपल सा हम लोग माध्य बहुलक तो पढ़े हैं, लेकिन मानक विचलन, विचरण गुणांक, ये सब क्या है। तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, विचरण गुणांक इक्वल टू होता है मानक विचलन बटे माध्य गुना 100। इसको नोट कर लीजिएगा। पिछली बार जो रेलवेज में पूछा गया है, ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है, विचरण गुणांक बराबर मानक विचलन बटे माध्य गुना 100। देखिए सबका मान क्या, किसका मान दिया है, मानक विचलन इसका वैल्यू दिया गया है 6 और माध्य इसका वैल्यू दिया गया है 24 और गुना 100।
देखिए तो 6 चौके 24 और 4 25 चौके 100। पता चला क्या इसका आंसर हो गया 25। एकदम बिल्कुल ही आसान से। चलिए चलिए आगे देखते हैं 9 नंबर का क्वेश्चन जो कि आपका ट्रिगोनोमेट्री से है। 5 cos थीटा प्लस 12 साइन थीटा इक्वल टू 13 है, तो cos थीटा का मान निकालिए। देखिए ये जो है हम लोग इसको क्वेश्चन देखते हैं तो ये ऐसे हमको कुछ समझ में नहीं आता कि यार करना क्या है इसको। लेकिन देखिए क्या ये जो इक्वल दिया गया है मतलब इसको हम इधर ला सकते हैं। देखिए 5/13 cos थीटा प्लस 12/13 साइन थीटा। अब जब इसको इधर ले आए तो यहाँ पर बच गया 1। आए बात समझ में। ये इसके साथ मल्टीप्लाई, ये देखिए जब ये दोनों मल्टीप्लाई ये इधर आ गया इसके साथ तो भाग के रूप में, और ये भी इसके साथ भाग के रूप में। मतलब हमको ये पता चल गया। अब हम लोग सिंपल सा जान रहे हैं क्या, cos थीटा बराबर होता है b/h, साइन थीटा बराबर p/h। हमको निकालना क्या है cos थीटा का, एकदम बहुत ही आसान से। तो cos थीटा इक्वल टू होता है b/h जो आपका दिया गया है 5/13। ये आंसर। एग्जाम में आपको क्वेश्चन ना बिल्कुल इस तरह रहता है कि पूरा हल्का रहता है, लेकिन अगर हम लोग नहीं जानते ना तो पहाड़ जैसा लगता है। तो इसलिए थोड़ा प्रैक्टिस पर जोर देंगे और समझने का कोशिश करेंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन। 75 से 97 तक की सभी प्राकृतिक संख्याओं का योग निकालिए। अब जैसे कि यहाँ पर एक वर्ड है प्राकृतिक संख्या। क्या होता है प्राकृतिक संख्या? प्राकृतिक संख्या या प्राकृतिक संख्या बोलते हैं इसको। ये होता है क्या आपका गिनती की संख्या। अब जैसे कि गिनती की संख्या हम लोग सिंपल सा सुनते हैं क्या, 1 से 50 तक का सुनाइए, मतलब कितना होता है योग, या फिर आगे कहाँ तक होता है इस तरह। लेकिन यहाँ बोला गया जब बीच में बोला जाए 75 से यहाँ तक, 25 से यहाँ तक, मतलब इस तरह कुछ होता है तो उसके लिए अलग फॉर्मूला होता है। पहले बताते हैं क्या, जो सीरियली वाइज है ना होता है उसके लिए n इंटू n+1/2। ये होता है सीरियली वाइज के लिए, मतलब लगातार संख्याओं के लिए। लेकिन यहाँ पर लगातार तो है नहीं। 75 से 97 तक का, तो 75 से 97 तक, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक फॉर्मूला होता है a + b इंटू b-a+1/2। ये फॉर्मूला जब कहीं से किसी भी नंबर से अगर बोला जाए उसका संख्या तो हम लोग ये लगाते हैं। अब जैसे कि बोला गया a, तो मान लेते हैं इसको a, इसको मान लेते हैं b। अब देखिए a + b मतलब 75 + 97। फिर क्या बोला गया है b का वैल्यू तो 97 है, 97 - 75 + 1/2। 75 और 97 कितना हो जा रहा है आपका, 7 5 12 के 2 हासिल 1 9 7, मतलब 172 हो जा रहा है। यहाँ से देखते हैं जब इसको माइनस करते हैं तो कितना, 2 इधर से 2, 22 और +1 कितना हो जा रहा है 23/2। अब देखिए क्या ये जो रिलेशन था मल्टीप्लाई का, इसलिए मल्टीप्लाई डाल दिए। अब इसको जब करते हैं तो कितना मिल जा रहा है, इसको आप मल्टीप्लाई करके देख लीजिएगा, आपको मिल जाएगा 3556/2। अब 2 से कटाते हैं तो 2 से कटाने पर आपको 19 दूनी 38, बचा 1 7 दूनी 14, फिर बचा 1 8 दूनी 16, मतलब 1978। इतना मिल जाएगा आंसर। मतलब कि यहाँ से 75 से 97 तक को अगर हम नंबर वाइज एक एक करके जोड़ते जाएं तो हमको 1978 मिलेगा। और ये वाला संख्या जैसे बोला जाए कि 1 से 10 तक का संख्या, 1 से 50 तक का संख्या, तो इसके लिए हम लोग ये करेंगे, इससे निकल जाएगा। अब चलते हैं कि पिछले वीडियो में मैंने आप लोग को एक क्वेश्चन दिया था बनाने के लिए। चलिए देख लेते हैं, जो कि यही क्वेश्चन था। 0.6 पर ये बताए थे कि बार लगा होता है, इस तरह का आपको कैसे बनाना है। जब ये दिया हुआ रहता है तो हम इसको लिख सकते हैं 6/9 + 7/9 + 8/9। अब देखिए अब हम ऐसा कैसे लिख दिए। अब सिंपल सा देखिए, जब ये होता है तो हम पॉइंट हटाते हैं, इसके बदले हम 10 लिखते हैं। लेकिन जब ये ऊपर में इस तरह रहेगा तो इससे क्या करना है, कम कर देना है। चाहे कैसा भी नंबर रहे इसे कम कर देंगे। जो ये 9 हो गया। अब हम क्या करते हैं, एलसीएम ले लेते हैं सिंपल सा। तो यहाँ से हमको कितना मिल रहा है, 6 + 7 + 8 कितना हो जा रहा है, ये हो जा रहा है आपका 21/9। अब 9 से जब हम इसको भाग देंगे तो हो जा रहा है 9 आपका 2.9 9 दूनी 18 3 21, तो 2/9। अब 3/9। अब इसको देखिए 3/9 तो हम इसको लिख सकते हैं 2 पॉइंट, इसके ऊपर लिख दिए 3। ये मतलब क्या, अभी बताएं कि 9, बस हम उसको जस्ट उल्टा देखिए, जैसा कि यहाँ पर हम लोग बदले थे ना, जब इसको उल्टा कर दिए थे, मतलब 6 था तो 6/9, तो इसी तरह 3/9 तो हम इसको उल्टा कर दिए तो इसके ऊपर बार आ गया आपका। देखिए 2.3 पर बार, ये हो गया आपका आंसर।
तो आप लोग जितना भी है आप लोग वीडियो देखिए। इसमें मैंने आप लोग को पहले ही बता दिया है कि मैं एक मैथ्स का सीरीज चला रहा हूँ। तो इस सीरीज में आपका टोटल 10 सीरीज होगा, जिसमें 10 वीडियोस, और 10 वीडियोस मिलाकर आपका टोटल 100 क्वेश्चन आएगा। तो आप प्रैक्टिस कीजिए। ये खास उन लोगों के लिए जो मैथ्स में बिल्कुल ही जीरो हैं, उनको लगता है कि मैथ्स पहाड़ है। तो आप लोग थोड़ा प्रैक्टिस कीजिए। उम्मीद है कि आप लोग अच्छा कीजिएगा आगे चल के। तो अच्छा लगे तो आप लोग लाइक कमेंट्स जरूर कीजिए और दोस्तों में शेयर भी कीजिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग मेरे चैनल पे आए।